इतने सारे व्हीकल्स, वाओ। चलो ये देखते हैं कि करके सबको। इतना प्यारा डंपर और ट्रक है जिसमें आप कुछ भी रेत भर कर इधर से उधर ले जा सकते हो। इतना प्यारा ट्रक पसंद आ रहा है आपको? उसी से मिलता जुलता एक छोटा मिनी डंपर, मिनी ट्रक कैसा लगा आपको? वहीं पर अब ये छोटे छोटे दो प्यारे से मिनी ट्रक और डंपर, बताइए आपको इन दोनों में से दोनों सेम ही है। दो प्यारी प्यारी मिनी जेसीबी। आप कौन सी जेसीबी के साथ खेलना चाहेंगे, छोटी के साथ या फिर बड़ी के साथ? एक प्यारा सा ट्रैक्टर। इस ट्रैक्टर में अभी छत नहीं है पर छत भी लगा सकते हैं। क्या आप इस ट्रैक्टर के साथ में खेलना चाहेंगे? तीन प्यारी सी कार, जिसमें की जो बीच वाली कार है ये थोड़ी सी अलग है। क्या आप इन कार्स के नाम बता सकते हैं? और इन तीनों कार्स में से आपको कौन सी कार पसंद आ रही है? इन दोनों को क्या बोलते हैं तो मुझे भी नहीं पता है, शायद मॉन्स्टर ट्रक। तो ये मॉन्स्टर ट्रक आपको कैसी लग रही है? दो मिनी बसेस और एक छोटा एरोप्लेन और एक हेलीकॉप्टर। इतने सारे व्हीकल्स वाले टॉयज, आपको इन सब में से कौन सा पसंद आया? इन सभी टॉयज में से यदि आप खेलना चाहेंगे तो सबसे पहले आप इनमें से कौन सा व्हीकल पसंद करेंगे? कमेंट करके बताइए। वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।